गाइस आज मैं आया हुआ हूँ भाई इमरान की छत पे और इन कबूतरों की वो लड़ाइयाँ लड़ा रहे हैं। तो अब हमारे कबूतर उस टुकड़ी में जाके लड़ चुके हैं और अब देखना ये है कि उसमें कितने कबूतर आते हैं मिलके। तो ये हमारे कबूतर हमारी छत की तरफ आने लगे और इनमें कबूतर लगकर आए हुए हैं। और जैसे ही हमने अपनी छत पे दाना डाला हमारे सभी कबूतर हमारी छत पर आके बैठ गए। और जिन भाई से लड़ाइयाँ पड़ी थी उनके दो कबूतर हमारी छत पर आके बैठ गए। एक तो ये है मक्सी चान्ना पट्टा और दूसरा है ये हैदराबादी मक्सी। गाइस रईसो भाई ने दोनों ही कबूतरों को उड़ा दिया क्योंकि जिन भाई के कबूतर आके बैठे थे उनसे रईसो भाई की सुलह है। और अपडेट जानने के लिए आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल